हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस YouTube चैनल पे एक बार फिर से। तो देखिए ये एक सेट, ये एक VCR पैनासोनिक जो हमारे यहाँ रिपेयर होने के लिए आया है मुंबई से। तो ये जिस भाई का ये VCR है, तो उस भाई ने किसी मिस्त्री को दिखाया था। तो इसका सब प्रीसेट सेंसर सब छेड़छाड़ करके मनमानी तरीके से उसको घुमा दिया था। तो काफ़ी दिक्कत हुआ, इसे काफ़ी मेहनत हुआ ठीक करने के लिए। हमारे मुन्ना भाई ने काफ़ी मेहनत किया इसमें, और पावर सप्लाई वगैरह में भी काफ़ी काम था, कंडेंसर वगैरह सब गड़बड़ था। तो काफ़ी मेहनत के बाद ये सेट चला है, और देखिए ये अब बिल्कुल चल रहा है ये अच्छी तरीके से। तो देखिए ये अभी ठीक करके हमारे मुन्ना भाई खाली हुए हैं, काफ़ी मेहनत किया उन्होंने इसमें। तो ये पैनासोनिक का VCR है, देख लीजिए आप लोग। तो ये जिस भाई का VCR था वो किसी मिस्त्री को दिखा चुके थे। तो दिक्कत ये थी कि इसमें सब छेड़छाड़ ज़्यादा हो गया था। बहरहाल उसे ठीक किया गया। तो आप लोग देख लीजिए, ये अभी अच्छे से चल रहा है। तो किसी भी भाई को अगर VCR रिपेयर कराना हो तो हमारे सनी भाई से संपर्क करें, और उनके दिए हुए नंबर पर बात करें। किसी भी भाई को VHS कैसेट लेना हो और VCR ठीक कराना हो तो हमारे सनी भाई से संपर्क करें। ये उन्हीं के चैनल के माध्यम से होता है। तो देख लीजिए आप लोग, ये VCR पैनासोनिक का जो ठीक हो गया, और अब हम लोग इसे पैक करके भेज देंगे। तो काफ़ी VCR आया है, बहुत भाइयों का प्यार मिल रहा है। पूरे देश से VCR आ रहा है हमारे यहाँ ठीक होने के लिए। तो हमारे यहाँ जो भी काम होता है एकदम A1 होता है। तो किसी भी भाई को अगर आप VCR ठीक कराना हो तो हमारे सनी भाई से संपर्क करें। VHS कैसेट के लिए, VCR रिपेयरिंग के लिए हमारे सनी भाई से बात करें। तो ठीक है दोस्तों, मिलेंगे फिर कभी और किसी और वीडियो में किसी और VCR की रिपेयरिंग करते हुए। तो देख लीजिए ये VCR एकदम ओके हो गया है, ये चल रहा है। और ये हमारे मिस्त्री सर बैठे हैं, मुन्ना भाई। ये VCR के बहुत ही माहिर और एक्सपर्ट कारीगर हैं। तो ठीक है दोस्तों, मिलेंगे फिर आपसे किसी और VCR के साथ किसी और वीडियो में VCR रिपेयरिंग करते हुए। तो हाँ, आप लोग हमारे चैनल को ऐसे ही प्यार देते रहिए। चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। तो ठीक है दोस्तों, मिलेंगे फिर और किसी और वीडियो में। तब तक के लिए सभी भाइयों को बहुत बहुत धन्यवाद।